हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका 1MG फार्मेसी चैनल पर। आज हम एक बहुत ही ज़रूरी विषय पर बात करेंगे, ब्रोंकिएक्टेसिस। यह एक ऐसी स्थिति है जिसमें फेफड़ों में बलगम जमने लगता है। लेकिन ये बलगम आखिर क्यों बनता है, इसके कारण क्या है, लक्षण क्या हैं और इलाज कैसे होता है, ये सब आज हम बहुत आसान भाषा में समझेंगे। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। ब्रोंकिएक्टेसिस क्या है, तो सबसे पहले जानते हैं कि ब्रोंकिएक्टेसिस क्या होता है। हमारे फेफड़ों में कई छोटी छोटी नलियां होती हैं जिन्हें ब्रोंकाई कहते हैं। जब ये नलियां बार बार संक्रमण या सूजन के कारण स्थायी रूप से चौड़ी और कमज़ोर हो जाती हैं तो इसे ही ब्रोंकिएक्टेसिस कहते हैं। तो इन नलियों में जो है बलगम जमने लगता है, क्योंकि ये कमज़ोर होने की वजह से बलगम को ठीक से बाहर नहीं निकाल पाती। तो सवाल उठता है कि इतने बलगम क्यों बनते हैं। जब फेफड़ों की नलियां मतलब ब्रोंकाई कमज़ोर और चौड़ी हो जाती हैं तो वहां संक्रमण होने की संभावना बढ़ जाती है। संक्रमण होने पर शरीर बलगम बनाता है ताकि बैक्टीरिया और गंदगी को बाहर निकाला जा सके। लेकिन ब्रोंकिएक्टेसिस में जो नलियां होती हैं इतनी कमज़ोर हो जाती हैं कि बलगम ठीक से बाहर नहीं आ पाता है और बलगम जमा होने लगता है। अब सवाल ये है कि ब्रोंकिएक्टेसिस क्यों होता है, तो आइए इसके मुख्य कारण को समझते हैं। तो बार बार फेफड़ों का संक्रमण जैसे कि निमोनिया या टीबी और जो है आनुवांशिक बीमारियां जिसे जेनेटिक्स डिजीज बोलते हैं जैसे सिस्टिक फाइब्रोसिस और इम्यून सिस्टम की कमजोरी, शरीर संक्रमण से ठीक से लड़ नहीं पाता क्योंकि इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है। इसके अलावा एलर्जी भी एक कारण है ब्रोंकिएक्टेसिस होने का। क्या होता है कि लंबे समय तक धूल या गंदगी के संपर्क में रहने से भी आपको ये हो सकता है। अब जानते हैं कि इसके लक्षण। ब्रोंकिएक्टेसिस में आमतौर पर ये लक्षण दिखाई दे सकते हैं, जैसे कि लगातार खांसी जो कई हफ्तों या महीनों तक रह सकते हैं और बलगम वाली खांसी, खासकर हरे या पीले रंग की बलगम आती है। और जो है सांस लेने में दिक्कत होती है, खासकर सीढ़ियाँ चढ़ने या हल्के काम करने पर भी। और छाती में दर्द होता है खांसी करते समय या लगातार भी हो सकता है। हल्का बुखार भी रहता है और कमजोरी जैसा महसूस होता है। अगर आपको बताए गए लक्षण महसूस हो रहे हैं तो डॉक्टर से संपर्क करें। और ब्रोंकिएक्टेसिस की जांच के लिए ये तरीके अपनाए जा सकते हैं, जैसे कि सीटी स्कैन और स्पूटम टेस्ट और पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट कराए जा सकते हैं। सीटी स्कैन में फेफड़ों की नलियां जो होती हैं उसको देखा जाता है और स्पूटम टेस्ट में बलगम की जांच या संक्रमण को पता लगाने के लिए ये जांच किया जाता है। और पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट में फेफड़ों की क्षमता मापने के लिए किया जाता है। अब बात करते हैं ब्रोंकिएक्टेसिस के इलाज की। तो इसमें एंटीबायोटिक दिए जाते हैं, जैसे कि मॉक्सिकाइन सीवी, एक कैप्सूल सुबह शाम दिए जाएंगे। और खांसी को रोकने के लिए और बलगम को बाहर निकालने के लिए सिरप ब्रोजिडेक्स दिया जाएगा। 2 चम्मच सुबह, दोपहर और शाम 3 टाइम दिए जाएंगे। और चेस्ट फिजियोथेरेपी भी किया जाएगा बलगम को बाहर निकालने के लिए। और नेबुलाइजेशन भी किया जाएगा एस्थलीन के साथ। और स्मोकिंग को अवॉइड करना है और हेल्दी डाइट लेना है और गर्म पानी रोजाना पीना है। इससे क्या होगा, बलगम पतला होगा। और टैबलेट लेना है आपको एस्थलीन 2 mg, एक गोली सुबह, दोपहर और शाम लेना है, यानी 3 टाइम लेना है। एस्थलीन एक ब्रोंकोडाइलेटर है जो श्वास की नलियों को चौड़ा करता है। और इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए कैप्सूल दिए जाएंगे जिंकोविट। इससे क्या होगा, कमजोरी नहीं होगी और इम्यूनिटी मजबूत रहेगा। और अगर स्थिति बहुत गंभीर हो तो सर्जरी की आवश्यकता हो सकती है। अधिकांश केसों में मेडिसिन ट्रीटमेंट ही पर्याप्त होती है। इस ट्रीटमेंट में संक्रमण पर नियंत्रण करना, मवाद इकट्ठा ना होने देना और मरीज के स्वास्थ्य को ठीक रखना प्रमुख मुद्दे होते हैं। तो दोस्तों,
ये था ब्रोंकिएक्टेसिस के बारे में एक आसान और बहुत ही सरल समझाया गया वीडियो। अगर आपको ये जानकारी उपयोगी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल 1mg फार्मेसी को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी मिलते हैं एक और नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।